नमस्कार अग्रॉन मध्ये आपल्या सगळ्यांचं पुन्हा एकदा स्वागत मागच्या आठ दहा दिवसांपासून आपण आढावा घेतला होता की तुरीच्या बाजारभावामध्ये सुधारणा होऊ शकते हवे भावाचा आधार बाजाराला मिळू शकतो परंतु अचानक मागच्या आठवड्याभरामध्ये तुरीच्या बाजारात चांगली तेजी पाहायला मिळाली बरे नमक तुरीचे बाजार अचानक एवढे का वाढले आपल्या शेतकऱ्यांना या वाढलेल्या तेजीचा फायदा मिळणार आहे का की पुन्हा तेजी कमी होणार आहे एकंदरीत आपण आपल्या तूर विक्रीचं नियोजन या पुढच्या टप्प्यामध्ये कसं करावं या सगळ्या प्रश्नांचा आढावा आपण आता या व्हिडिओतून घेणार आहोत आणि आपल्याला तूर बाजारातील घडामोडी समजून सांगण्यासाठी आपल्यासोबत नवीन प्रमाणात आहे शेतीमाल बाजार विश्लेषक दिनेश सोमानी सर सर आपलं स्वागत आहे ग्राउंड मध्ये सर पहिला प्रश्न हाच आहे की मागच्या आठवड्याभरात तुरीचे बाजारभाव जवळजवळ आठशे ते हजार रुपयांना वाढलेले दिसतात जिथं तुरीचा बाजारभाव सात हजार तीनशे होता तो आता आठ हजार तीनशे आठ हजार दोनशे असा दिसतोय अचानक मागच्या आठ दिवसांमध्ये असं काय घडलं की तुरीच्या बाजारामध्ये एवढी मोठी तेजी पाहायला मिळाली अनिल बिल्कुल ये सब जो बातें है क्योंकि बहुत ज्यादा फंडामेंटल में से बदलाव नहीं था हिड लॉसेस था क्रॉप कम थी सोइंग कम थी इम्पोर्ट्स कम होने वाले थे अपने यहाँ डॉलर के रेट बढ़ गए जहाँ से इम्पोर्ट और महंगे हो गए नया कोई फैक्टर नहीं है जो सबसे बड़ा फैक्टर है वो तेजी माहौल का है जब अच्छा। अगर सब एक साथ सबको लेना होता है एक साथ जब को स्टॉक करना होता है और सबसे ज्यादा अंडर वैल्यूड कमोडिटी दिखती है जो एमएसपी से बहुत ज्यादा नीचे चल रही है तो सब जब लेने दौड़ते हैं तो बाद में माहौल की तेजी बन जाती है उस तेजी के कारण प्राइजेस में एकदम से हजार रुपए का इजाफा आया है सेम के जैसे सोयाबीन में मैंने कहा था मुझे दूर लग रही थी कि शायद मार्च मिड में पंद्रह मार्च तक के ये केंड्रेड का रेट आएगा लेकिन ये जनवरी एंड से पहले ही आ गया है एक अच्छा तेजी हमें देखने मिला है और यहाँ जो है हमारे यहाँ इम्पोर्ट पिछले साल में थोड़े से कम हुए हैं बहुत ज्यादा नहीं हुए पंद्रह परसेंट कम हुआ है उसके पिछले साल के मुकाबले इल्ड लॉसेज जो इतना सोचा था उससे बहुत ज्यादा कम है बहुत ज्यादा है और साथ ही साथ मुझे लगता है जो अराइवल्स का जो प्रेशर है वो नहीं बन रहा है गवर्नमेंट की जो सेंटर्स है वो निरंतर रेडी है की जसे टवर मार्केट मध्ये आई ही वेर्नस से खरेदीदारी करने के लिए रेडी है मिलर्स भी खा, खाली तेज स्टॉकेज भी खाली थे अंडरवैल्यूड कमोडिटीज तो सारे फैक्टर्स आयडियल हुए और प्राइसेस नजारा रुपए काय जाबाय ओके आणि सर रिपोर्ट हे पण आले की ज्या देशांमधून तुरीचा एक्सपोर्ट होतो म्हणजे आफ्रिका मधले मलावी असेल टँझानिया असेल मोझांबिक असेल त्यानंतर म्यानमार आहे या देशांमध्ये तुरीचं उत्पादन कमी झालं अशी रिपोर्ट पुढे येत आहेत आणि त्यामुळे ही तेजी आली

आया किसानों के लिए फायदेमंद है उनकी फसल जब कट के आई उनको अच्छी रेट मिल रहे हैं ये अच्छी संकेत है गवर्नमेंट का भी बर्डन कम होता है अगर प्राइस एमएसपी से ऊपर चलती है तो ट्रेडर्स को खरीदते हैं गवर्नमेंट का भी बर्डन कम होता है तो ओवरऑल सब तरह से ये फायदेमंद है ये विन विन सिचुएशन फॉर फार्मर्स ट्रेडर्स एंड गएशन हा सर का बर्डन कम होता लेकिन ये लिमिट ये कि फिर से लाती है लेकिन गवर्नमेंट ये स्टॉक लिमिट वगैरे बर्डन हम लोग नहीं जाते अभी सर जो तेजी आई लोगों ने पिछले में बताया मी बघच्या व्हिडीओ मध्ये आपण सांगितलं होतं की मार्च पर्यंत कदाचित तूर आपल्याला साडेआठ हजार पर्यंत दिसू शकते पण तो आता जानेवारी महिन्यातच दिसला मग मार्च महिन्यापर्यंत तूरीच्या बाजार काय घडू शकतो आणखीन रेट किती वाढू शकतात आणि सगळ्यात महत्वाचं ही तेजी तेजी, का की। जो तेजी है, तो जो जो है तो तो दोबारा वहां पर आएगा और मुझे लगता है कि अब मार्टी टू हंड्रेड तक का लेवल जाना चाहिए जो मूव है ये भी दोबारा पास आएगा मैंने पहले भी कहा था कि ये जो साल है दो हजार छब्बीस पूरा एग्री कमोडिटी का साल है हर कमोडिटी में तेजी संभव है और खास करके तुअर की जो स्पीड है ये सिल्वर के स्पीड के तरह होती है जब बढ़ती है तो दो सौ तीन सौ एक साथ जैसे बढ़ती है जैसे हमने देखा हजार रुपये का मूव दस से पंद्रह दिनों में आया है यह मोमेंटम थोड़ा सा फेज में आएगा और दोबारा नाइनटी टू हंड्रेड के लेवल हमें मार्च इन तक देखने मिल सकते हैं मग सर आता शतक आता अकोला मार्केट कि तो कई मार्केट मध्य अपने तूर पंचायस दिखते मैं यहाँ मे बाहर निगाव तूर विकावी की मार्च पर्यत थो कि जो पर्यटन नौ हजार मिलेगा मुझे लगता है नाइन्टी टू हंड्रेड का रेट जरूर मिलेगा मार्च से पहले मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है सोने पर है लेकिन मार्च तक प्रॉबेबिली निश्चित तौर से मिलेगा क्योंकि पीक अराइवल में अगर मंदी नहीं है तो उस कमोडिटी में सप्लाई निश्चित तौर से कम है वहां तो कैरी फॉरवर्ड कम हुँ. है और अगर सप्लाई पीछे से नहीं आया तो प्राइजेस में इजाफा निश्चित तौर से होगा फंडामेंटल रिवन दीजिए तो मुझे लगता है नाइन्टी टू हंड्रेड के लेवल जल्दी आपको देखने मिल सकते हैं सर तुम चार करो शाम का कारण तू रहता भरपूर शतक शिल्लक है असल तम तो निश्चित रखना चाहिए मुझे लगता है कि निश्चित तौर तो पर उन्हें रखना चाहिए 90 को 100 के लेवल्स एमएसपी से करीब करीब हजार रुपए ऊपर मिल सकते हैं उनको तो यहाँ पर तो मुझे लगता है कि बिल्कुल होल्ड करके रखना चाहिए अन्य सर आता तो सब मदे में बोल लो तो कि गवर्नमेंट मदे पॉलिसी स तर अशा परिस्थिति मे शक्यता दाट आती है सरकार शंबर टक्के मार्केट मे इन हो सकते समझा उठ मार्केट पर हो सकते बिल्कुल अमित सोचने वाली बात है गवर्नमेंट इंटरवेंट कब करती है जब उनको लगता है उनको अंदाजा आता है कि प्राइजेस बढ़ सकती है स्लेट हो सकती है और प्राइजेस क्यों बढ़ सकती है क्यों स्लेट होती है पता है कि फंडामेंटल रिवन है सप्लाई कम हो इसकी हमेशा उतनी रहती है अगर फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है तो कोई कितना भी चाले बाजार को दबा के नहीं रख सकता है कुछ एक फेज होता है जहां पर प्राइजेस में प्रेशर बनता है लेकिन दोबारा जब इज आउट होते हैं प्राइजेस अपने वही लेवल पर आ जाते हैं और रही बात गवर्नमेंट की गवर्नमेंट को कंज्यूमर को भी प्रोटेक्ट करना है फार्मर्स को भी प्रोटेक्ट करना है ट्रेडर्स को भी प्रोटेक्ट करना है तो ऐसे सिचुएशन में उनको एमएसपी पे जब वो एमएसपी से प्राइजेस नीचे होती तो वो खरीदारी करते हैं और जब ऊपर होती है उसका बेनिफिट फार्मर्स को निश्चित तौर से एडिशनल मिलता है तो ओवरऑल ऐसा मुझे लगता है कि गवर्नमेंट ही इंटरवेंट करती है उन चीजों के लिए उनका एक कंज्यूमर पार्ट भी है जो उनको प्रोटेक्ट करना होता है इन्फ्लेशन को भी अंडर कंट्रोल रखना होता है तो ये सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए वो ली जाती है बट इस स्टेप के बावजूद भी मुझे लगता है कि प्राइजेस मिजाफा हो सकता है यस yes, धन्यवाद सर निश्चितच आपला दूरसंचारकन तुमचा मार्गदर्शनचा चांगला फायदा होईल सरने आता सांगितलं आपल्याला की तुरी मध्ये थोडस करेक्शन येऊ शकता म्हणजे रेट आहे त्या पातळीपासून थोडंसे कमी होऊ शकतं मार्केटमध्ये असं करेक्शन एका तेजीनंतर येत असतं परंतु मार्च महिन्यापर्यंत आपल्याला नऊ हजार नऊ हजार दोनशे रुपयांचा रेट दिसू शकतो त्यानुसार आपण हा तेजी मंदीचा फायदा घेऊ हो शकतो धन्यवाद सर तुम्ही आज वेळ दिला आणि एवढी महत्वाची बातमी आपल्या शेतकऱ्यांपर्यंत सांगितली शेतकऱ्यांना सांगितली एक टार्गेट दिलं आणि निश्चित शेतकऱ्यांना फायदा होणार धन्यवाद सर थँक्यू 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 व्हेरी मच येस